आज विष्णु जी की समाधि लगाए हुए कई वर्ष बीत गए। ना जाने भगवान मेरे इस वियोग को कब पूरा करेंगे। अपने दिल की बात अब तुमसे नहीं तो और किससे कहूँ। मैंने तुम्हारा संसार छोड़ा, उसके कर्मों को छोड़ा। ना जाने तुम्हारे कब दर्शन होंगे। संसार के सारे राजे महाराजे मेरे ही अधीन होंगे। देवी, तू कौन है जो इन घने जंगलों में भटक रही है? तेजस्वी, मैं इस संसार की ठुकराई हुई एक अबला हूँ और अनाथों की तरह मारी मारी फिर रही हूँ। इन घने जंगलों में भगवान विष्णु की पूजा में समय बिता रही हूँ। उस प्रीतम को पाने की लालसा में इन कष्टों को सह रही हूँ। शरीर में तो एक पग चलने की शक्ति नहीं, फिर भी उम्मीद है या तो पानी ग्रहण होगा मेरा विष्णु भगवान से, या उसी की धुन में गुजर जाऊंगी जान से। या तो जीवन जल जाएगा जवानी की आग में, या यह जीवन पीक जाएगा विष्णु के अनुराग में। परंतु तेरी ये फूल सी योनि जंगलों में गुजारने के योग्य नहीं। सुंदरी, ये तेरी मूर्ति सुंदर किसी मंदिर के लायक है। तेरा ये फूल सा यौवन शाही घर के लायक है। ये खूबसूरती का अछूता फूल है किसी गुलजार के काबिल। जवानी का ये अनमोल रत्न है इसी हार के काबिल। परंतु इस फूल का शुभ स्थान भगवान विष्णु की कंठमाला ही होगा। मेरा दिल इनके दर्शनों के बिना प्रसन्न नहीं होगा। मेरे पिताजी ने यह प्रतिज्ञा की थी, या तो अपनी बेटी विष्णु भगवान से ब्याहूंगा या जन्म भर कुंवारी रहेंगी। मैं अपने पिता के प्रण को पूरा करने के लिए यह जीवन तो क्या हजारों जीवन भी इसी तरह भटक भटक कर नष्ट कर सकती हूँ। मैं उसी की हो चुकी, ये मेरी प्रतिज्ञा है। जवानी है या यौवन है, जो कुछ है उसी का है। मैं अपनी प्रेम की चौसर पर सब कुछ हार बैठी हूँ। पति है विष्णु मेरा, मैं अपने मन में धार बैठी हूँ। अरे भोली बाला, क्यों बेकार में एक सुनी सुनाई शक्ति पर विश्वास करती है? इस तरह भटक भटक कर जान गंवाने से क्या लाभ? देवी, संसार में मेरे जैसा मालदार कोई नहीं। ब्रह्मा की रचाई हुई सारी सृष्टि अब मेरी ही आज्ञा अनुसार अपने अपने कार्य कर रही है। इस सृष्टि में मेरे बराबर का राजद्वार नहीं। मेरे पास सारी दुनिया से बढ़कर बल, वीरता, राजपाट, महल, लश्कर और खजाने हैं। विष्णु विष्णु मेरे द्वार का दास है। चल, तू मेरे साथ चल। मैं तुझे अपने मन मंदिर की देवी बनाऊंगा और सारी रानियों से बढ़कर बड़ी पदवी पट रानी बनाऊंगा। इस तरह की मूर्खता करना बेसूद है तेरे लिए, और सभी सुख मेरे यहाँ मौजूद हैं तेरे लिए। तेरी सेवा के लिए सब दासियां और दास हैं। तेरे लायक सभी चीजें
आज मेरे पास हैं। तेजस्वी, जरा अपने कर्मों को जानिए। इस तरह का पागलपन आपके इस रूप को शोभा नहीं देता। संसार की बुद्धि को चलाने वाले आप खुद अपनी बुद्धि पर पर्दा डालकर संसार की मोह माया में भटक जाने की हवस कर रहे हैं। नारी के सुंदर रूप को देखकर तो बड़े बड़े योगी भी अपने मन को वश में न कर सके, तो फिर हम राजाओं का क्या दोष। क्या कहा? बगुला गरुड़ का रूप धारण किए हुए वन वन फिर रहा है। ओ दुराचारी, तू कुछ भी हो ले, मगर मेरे लिए तू कुछ भी नहीं। क्या तू ये समझता है कि मैं फूल को छोड़कर कांटों से मन बहला सकती हूँ? तो तेरी यह भूल है, यह कभी नहीं हो सकता। मैं अपने पिताजी की प्रतिज्ञा को अवश्य पूरा करूंगी और विष्णु भगवान के सिवाय और किसी को नहीं अपनाऊंगी। वही पूजा, वही जब तक, वही है आसरा मुझको। यदि है रोग ये जीवन, तो विष्णु है दवा मुझको। तुझे मेरी शक्ति का कुछ भी ख्याल नहीं। आज बल वीरता में कोई भी सानी नहीं। मुझसा कोई शूरवीर, मुझसा कोई दानी नहीं। मुझ में जो गुण है ना विष्णु में तू पाएगी। जन्म को बेकार खोकर आखिर तू पछताएगी। यह जीवन तो क्या, अगर हजारों जीवन भी, अगर मेरे इष्ट देव मुझको मिल जाए तो मैं अपना सौभाग्य समझूंगी। देख सुंदरी, तो भोल करती है और विष्णु का हट फिजूल करती है। मैं ही तेरे लायक हूँ, मेरा कहा मान, और विष्णु से कम मेरी शक्ति ना जान। विष्णु से तेरा मुकाबला, विष्णु से तेरा मुकाबला तो ऐसा है जैसे कि कांटे का हीरे से, हीरे का पत्थर से। कहाँ हीरा, कहाँ जर्रा, कहाँ सूरज, कहाँ जर्रा, कहाँ हीरा, कहाँ मोती, कहाँ कंकर, कहाँ हीरा। यहाँ जो कुछ है सब उसी का है। तू फानी है, तू भिक्षुक है, वो लासानी है, वो दाता है। अगर तू नहीं जाएगी तो मैं बलपूर्वक तुझे उठा कर ले जाऊंगा। तेरा यह इरादा तो मृत्यु तक भी पूरा नहीं हो सकेगा। इधर ना मुंह से निकलेगी, उधर खंजर रवा होगा। मैं तेरी तब होऊंगी जब ना मेरा कुछ निशा होगा। वो ताकत कौन सी है जिससे प्रनाश हो जाए? मुझे अपनी बना लेना जब मेरी लाश हो जाए। नहीं मानती तो देख। दुष्ट, पापी, नीच, दूर रह पापात्मा। तेरे अत्याचारों की हद हो चुकी। तूने एक सती पर हाथ उठाया तो देख तेरा अंत आ गया। मेरा मुझे इस संसार में मारने वाला कोई नहीं। चल तू मेरे साथ चल। पापी, तेरे छूने से मेरा चित्त गुण नष्ट हो गया, मेरा शुद्ध शरीर भ्रष्ट हो गया। अब मैं अपने इष्ट देवता का ध्यान भी नहीं कर सकती। ओ दुराचारी, याद रख, अब राजा जनक के घर जन्म लेकर संसार में शक्ति शक्ति का प्रकाश करूंगी। सीता के रूप में तेरा और तेरे कुल का नाश करूंगी।
जाऊंगी, खुद मिट जाऊंगी, मिटकर तेरी हस्ती मिटाऊंगी। मैं अपने क्रोध की अग्नि से ज्वाला